हेलो फ्रेंड्स, राधे राधे दोस्तों। आजकल बारिश का सीज़न चला है तो कुछ चटपटी और टेस्टी सब्ज़ी खाने का मन। हरी सब्ज़ी और आलू से बच्चे अगर उग गए हैं आप भी तो इस तरह से बेसन की सब्ज़ी बनाएं। थोड़ा सा बेसन लीजिए, इसमें नमक डालेंगे, हल्की थोड़ी जाएगी और लहसुन अदरक मिर्ची का पेस्ट डाल देंगे। अब इसको खूब पतली से जैसे घोल एकदम थोड़ा पानी डाल के मिक्स कर लीजिएगा, गाढ़ा ही। उसके बाद इसको पतला करेंगे हम। अगर शुरू में पानी डाल देंगे तो उसकी गुठली आपको फोड़ने में दिक्कत होगी, इसलिए कम पानी में इसकी गुठली फोड़िएगा। अब ढेर सारा पानी डाल देंगे इसमें, तो पतला सा एकदम पानी जैसे इसको कर लेंगे, जैसे छाछ होता है उस तरह से कर लेंगे। अब इसको पहले में इसकी थाली तैयार कर लेंगे, पर थाली सीधी साइड से नहीं, इसको उल्टे साइड से तेल लगा देंगे। इसमें तेल लगा के चिकना करके थाली साइड में रख देंगे, क्योंकि जब हम पकाने लगेंगे तो हमारे पास टाइम लगेगा। छोड़ देंगे तो ये जल जाएगा। और कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डाल के गर्म कर लेंगे। तेल को सब तरफ फैला लीजिएगा ताकि कढ़ाई चिकनी हो जाए आपकी। अब इसमें ये घोल डाल देंगे बेसन का और इसको पकाते रहेंगे। बहुत हाई फ्लेम पे मत पकाइएगा, थोड़ा मीडियम फ्लेम रखिएगा। बहुत जल्दी जल्दी ठीक होने लगती है। देखिए भी 2 मिनट ठीक हुआ और ये गाढ़ा हो गया। बस इस तरह से 5 से 7 मिनट में पक जाता है। अगर आप हाई फ्लेम पे पकाएंगे तो 3 मिनट में ही हो जाएगा चार, और अगर लो फ्लेम पे रखेंगे, मीडियम पे रखेंगे तो आपको 5 से 7 मिनट लग जाएगा। इस तरह से ये हो जाए, बहुत सूखेगा नहीं, थोड़ा गीला ही रहेगा। तभी हम इसको सेट होने के लिए थाली के उल्टे साइड से रख देंगे और बस इस तरह से इसको फैला के थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे, 1 से 1.5 घंटे के लिए। 1 घंटे में ठंडा हो जाता है फ्रेंड्स। और बस अब इसको छोड़ देंगे, जब तक ये ठंडा होगा तब तक हम अपने बाकी दूसरे काम कर लेंगे। इधर देखिए हाथ से फैला रहे तो थाली ज़्यादा चिकनी थी, इसलिए किनारे से सरक रहा था, तो हाथ से इसको बीच में कर देंगे। और जब ठंडा हो गया तो बहुत इसको कट कर लेंगे। बहुत स्मूथ कट जाता है एकदम, देखिए जैसे बिल्कुल ढोकला या बर्फी कह सकते हैं आप, उस तरह से ये कट जा रहा है आसानी से, बहुत ईजिली कटता है। अब इसको आप अपने मनचाहे शेप में छोटे बड़े में काट सकते हैं, जैसे छोटा बड़ा आपको खाना उस तरह छोटा बड़ा कट कर लीजिए। हमको तो चाय के साथ ही ऐसे फ्राई करके खाने में बहुत अच्छा लगता है। अगर आपको भी अच्छा लगता है तो कमेंट करके बताइएगा। और अब इसकी हम ग्रेवी बनाएंगे फ्रेंड्स। तो पहले इसको स्क्वायर शेप में कट करके फिर इसको फ्राई करेंगे। अगर आप चाहें तो इसमें फ्राई करने के लिए थोड़ा सा चावल का घोल भी लगा सकते हैं, पर वो ग्रेवी में जाके चावल के घोल निकलने और हम सब ऐसे डायरेक्टली फ्राई करेंगे तो ज़्यादा सही होगा। गुस्से में अपने दांत खींचते हुए बोली, ना थे कौन नहरी में बदल उसके अनुसार दुनिया बदल गई है। और अगर आप एक मिलीमीटर से भी बदल सकते हैं, जिस तरह से लोग वास्तविकता को देखते हैं, कोई सोचा तभी प्रणय एकदम से रसिया की बात काटते हुए बोले, इसे गिरफ्तार कर लो। जिसके बाद श्री कांस्टेबल की मदद से उसे अरेस्ट कर वहां से ले गया। प्रणय अब अवतार और सुनहरी की और अपनी गालों की हल्दी नीकू के गाल पर लगाने कर विजय ने हल्की सी अपनी हल्दी लगा दी। नीकू की आंखों को बंद किए हुए ही बोली, हम सबको तैयार होने के लिए उम्मीद हो रही है। पर इस तरह सबका कन्यादान हुआ। विवेक ने और सिंदूर मंगलों का आशीर्वाद ले लिया। उसके बाद नमक और लाल मिर्ची का पाउडर, बस ये 3 चीज़ अभी डाल रहे हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, जितनी भी आपको ग्रेवी रखी है उस हिसाब से आप नमक डालिएगा, कम ज़्यादा नहीं होगा। तो अब वो मुस्कुरा उठी और वो लगी घड़ी लगने। फिर वो वहाँ से वॉशरूम में तैयार होने चली गई। इधर सुनहरी सुबह उठकर तैयार भी हो गई थी और फिर वो कब हम तभी सुनहरी एकदम से उसके मुंह पर अपना हाथ रखकर उसे बोलने से रोक दिया, देखते हुए बोली, आपकी कोई भी बात इसे हमारे लिए नहीं बदल सकती। अब हमें जाना चाहिए। सुनहरी नीचे आकर मंदिर की तरफ, बस उसको हमने इसमें डाल देना है। अब डाल के इसको पकाएंगे नहीं फ्रेंड्स, बिल्कुल गैस बंद कर देंगे। यहाँ तक कि आप कोशिश करिए इसको उतार के नीचे ही डालिएगा, वरना अगर पकाएंगे तो फिर ये सब मैसे सा हो जाता है, मिक्स हो जाता है। इसलिए इसको पकाना नहीं, बस ऐसे ही गर्मा गर्म सर्व करिए, खाइए।